गुड आईएमसी। नमस्कार मित्रों, मैं विकास कुमार, आपका इम्यूनिटी एक्सपर्ट। आइए जानते हैं कि आईएमसी की जो दवा है वो काम करती है कि नहीं करती है। तो आइए एक छोटा सा वीडियो देखते हैं बीमारी से पहले का। क्या नाम है सर जी आपका? महेंद्र कुमार। महेंद्र कुमार। क्या प्रॉब्लम है सर आपको? सर वही 1 महीने से खांसी आ रही है। हाँ बंगाली के यहाँ से दवा लिए, हाँ। आराम नहीं हो रहा है और यहाँ पीठ उड़ सब दर्द करता है खांसने में। मतलब आपने एलोपैथ दवाई यूज किया है या आयुर्वेद? एलोपैथ। एलोपैथ दवा यूज किया। 1 महीने से दवा कर रहे हैं, आपको कोई आराम नहीं मिल रहा है? नहीं, कोई आराम नहीं मिला। तो देखा मित्रों, ये बीमारी से पहले का इनका वीडियो है। अब आइए देखते हैं कि ट्रीटमेंट करने के बाद इनको आराम मिला कि नहीं। है मिलिए इनसे। क्या प्रॉब्लम थी आपको? 1 महीने से खांसी आ रही थी। हाँ हाँ। फिर उसके बाद हमने आईएमसी की दवाई ली, 2-3 खुराक किया हमने और हमको आराम एकदम आ गया। आराम मिल गया है? जी सर। तो क्या आपने दवा रखा कि फेंक दिया? नहीं, दवा है और अपने माता जी को भी अब चला रहे हैं वही दवा। माता जी ये बताइए कि आपको इस प्रोडक्ट पे पूर्ण विश्वास है हाँ सर, पूरा 100%। कि कोई भी रोग को ठीक किया जा सकता है? जी सर, कोई भी रोग को ठीक किया जा सकता है। तो ये है महेंद्र कुमार, जिनको 1 महीने से खांसी आ रही थी और मैंने इनको एक हफ्ते लगा है और इनको ठीक होने में। और जैसा कि आप जानते हैं, मेरा नाम विकास कुमार है, इम्यूनिटी एक्सपर्ट। फिर मिलते हैं नए टेस्टिमोनी के साथ। गुड आईएमसी।